रात को सोते वक्त जोर जोर से स्नोरिंग होती है और सुबह पार्टनर कंप्लेन करता है। स्नोरिंग का मेन रीजन होता है जब सोते टाइम एयरवे पार्शियली ब्लॉक हो जाती है। ये ब्लॉकेज होती है कुछ वजह से, जैसे बैक केबल्स होना, थकान, मोटापा, कोल्ड या नेजल ब्लॉकेज या फिर अल्कोहल लेट नाइट। जब हवा नैरो पैसेज से गुजरती है तो थ्रोट के मसल्स वाइब्रेट करते हैं और स्नोरिंग की आवाज आती है। अब सोल्यूशन सुनो। साइड केबल्स लियो, सोने से पहले अल्कोहल अवॉइड करो और नाक बंद हो तो स्टीम लो। पिलो थोड़ा हाई रखो और अगर स्नोरिंग रोज हो रही है तो डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करो। हेल्दी स्लीप इक्वल्स क्वाइट नाइट्स। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब।